हेलो व्यूअर्स, आप देख रहे हैं चैनल अल-शिफा क्लिनिक। व्यूअर्स, आज की हमारी वीडियो है खांसी, बलगम वाली खांसी और सीने की जकड़न पर। व्यूअर्स, जैसा कि मौसम की तब्दीली की वजह से आप ठंडा या गर्म पानी का इस्तेमाल करते हैं, तो व्यूअर्स आपके ज़्यादा या ठंडा पानी इस्तेमाल करने की वजह से नज़ला ज़ुकाम, खांसी और बलगम वगैरह पैदा होती है। तो व्यूअर्स, आज मैं आपको बलगम, खांसी और सीने की जकड़न के बारे में नुस्खा बताऊंगा। तो व्यूअर्स, आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरी नए से नई आने वाली वीडियो आप तक जल्द से जल्द और पहले पहुंचे। व्यूअर्स, चलते हैं वीडियो की तरफ। व्यूअर्स, सीने की जकड़न और खांसी के लिए मैं आपको सिरप और टैबलेट्स के बारे में बताऊंगा। व्यूअर्स, सिरप का नाम है सिरप कॉफ रब। सिरप कॉफ रब हिल्टन कंपनी का आपको किसी भी स्टोर से मिल जाएगा, और टैबलेट मोंटीगेट 10 mg। तो व्यूअर्स, सिरप कॉफ रब और टैबलेट मोंटीगेट 10 mg इसे इस्तेमाल कैसे करना है। व्यूअर्स, सिरप कॉफ रब 2 चम्मच 3 टाइम और मोंटीगेट 10 mg एक रोज़ाना। व्यूअर्स, अगर यही मसला बलगम और खांसी वाला बच्चों को होता है, तो व्यूअर्स अगर 10 या 12 साल से ज़्यादा उम्र के बच्चे हैं तो उन्हें कॉफ रब 1 चम्मच 3 टाइम दिया जा सकता है, और टैबलेट मोंटीगेट 5 mg एक रोज़ाना दी जा सकती है। और व्यूअर्स, इन्हें इस्तेमाल करने के साथ साथ परहेज़ भी लाजमी करना होगा। परहेज़ क्या क्या है व्यूअर्स? परहेज़ ज़्यादा ठंडा पानी और चिकनाहट वाली चीज़ों से परहेज़ करना है, और इसके अलावा ठंडी आइसक्रीम वगैरह उनसे भी परहेज़ करना है।